एरोप्लेन वर्सेस हेलीकॉप्टर। मैं एरोप्लेन हूँ तो वही मैं हेलीकॉप्टर हूँ। मैं 1903 में लॉन्च हुआ था तो वही मैं 1941 में लॉन्च हुआ था। तो जो मुझे बचपन में आसमानों में उड़ता हुआ देखा करते थे वो लाइक करो और कमेंट में ये वाला इमोजी के साथ एरोप्लेन लिखो। तो वही जो मुझे बचपन में आसमानों में उड़ता हुआ देखा करते थे वो सब्सक्राइब करो और कमेंट में ये वाला इमोजी के साथ हेलीकॉप्टर लिखो। मेरे में 100 से लेकर 400 लोग बैठ सकते हैं तो वही मेरे में 2 से लेकर 8 लोग ही बैठ सकते हैं। मैं एकदम सीधा उड़ता हूँ तो वही मैं ऊपर नीचे इधर उधर चारों तरफ घूम सकता हूँ और हाँ, आसमान में एक जगह खड़ा भी रह सकता हूँ। मेरा कीमत 350 मिलियन डॉलर होता है तो वही मेरा कीमत 10 मिलियन डॉलर होता है। आप लोग इस दोनों में से किस पे बैठे हो कमेंट में बताइए।